मुल्क भर में सैलाब और मुसलसल बारिशों से क़यामत खेज तबाहकारियाँ। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक हालिया बारिशों और सैलाब से 937 कीमती इंसानी जानें चली गईं। 24 घंटों में मजीद 34 अफराद जाँ बहक। KPK में 16, सिंध में 13, बलूचिस्तान में 4 और पंजाब में 1 शख्स जाँ बहक हुआ। सैलाब और बारिशों के बायस अब तक 1300 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए। 24 घंटों के दौरान मजीद 85,897 जानवर मर गए। मजमूई तौर पर 6,70,328 घर मुतासिर हो चुके।